नमस्कार, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जीएसएमपी क्लिनिक एंड न्यूज में आपका स्वागत है। आज हम ठंड से होने वाले सर्दी खांसी जुकाम जो क्रोनिक नहीं है, जो एक्यूट हैं, आप पहले ठीक हैं, फिट हैं, उसके बाद कहीं आप जर्नी में निकले हुए हैं तो उसे आपको ठंड लग जाने के बाद आपको सर्दी, खांसी, बुखार, छींक, बड़ों को तो कम परेशान करता है, हमारे बच्चे जो होते हैं वो इसके खास शिकार हो जाते हैं। वो स्कूल में जाते हैं तो उस समय ठंड लगने की चांसेस बढ़ जाती है। जब स्कूल में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लगती है तो स्कूल को तो बंद कर दिया जाता है, लेकिन उसके पहले उनको काफ़ी ठंड लगने की वजह से रात में बहुत खांसना शुरू कर देते हैं। वो इतना खांसते हैं, एक सेकंड भी उन्हें सांस लेना मुश्किल हो जाता है। छींकते हैं, खांसते हैं, बुखार आ जाता है, उल्टी जैसा मन हो जाता है, खाना पीना भी छोड़ देते हैं और खांसी की वजह से वो बिल्कुल खाना नहीं ले पाते हैं और आप पूछिए मत, घर भर को परेशान कर देते हैं। एक एक सेकंड पर खांसी, छींक, बहुत ज़्यादा छींकते हैं। तो इसके लिए आप नेट्रोम्यूर दवा का प्रयोग कर सकते हैं। नेट्रोम्यूर के प्रयोग करने से उनकी खांसी बहुत कम हद तक हो जाएगी। उसके बाद में आप कैम्फर का, यदि बुखार है, खांसी है, छींक है और खाना नहीं खा रहे हैं तो और उनको खांसते खांसते उल्टी की टेंडेंसी है तो आप इसमें कैम्फर अगर 30 है तो दीजिए, नहीं तो 3x में बहुत अच्छा काम करता है। अगर खांसी के साथ अगर बुखार बहुत ज़्यादा है तो उसमें आप वेरेट्रम एल्बम का प्रयोग कर सकते हैं और उसके बाद में कोनियम मैक का भी प्रयोग कर सकते हैं। और जो इनका एज बहुत ज़्यादा हो गया है और उनको दम्मा और खांसी बहुत ज़्यादा है तो उनको ब्लाटा ओरिएंटा आप मदर टिंचर 5 बूंद 1 कप पानी में डालकर 3 बार दे सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आज की जानकारी आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि मेरा चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करें, अन्यथा डिसलाइक करें और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। आप कोई भी आइटिस बीमारी है, राइनाइटिस हुआ, राइनाइटिस का मतलब होता है आइटिस है, यानी कि सूजन वहाँ पर जरूर होता है, दर्द पीड़ा भी रहेगा, बुखार भी रहेगा। तो ये सब चीज़ों में यदि आपको बहुत ज़्यादा छींक आ रही है तो इसका आप अवश्य प्रयोग करें। नेट्रोम्यूर का प्रयोग करने से आपको मैं आशा करता हूँ कि छींक बहुत ज़्यादा आपको कम हो जाएगा। इसके बाद बहुत सारे दवा हैं। यदि आपको किसी भी तरह का सिम्टम यदि समझने में आपको दिक्कत आ रही है और दवा समझने में, तो 9801757533 यानी 980 1757 533 पर आप संपर्क करके सलाह ले सकते हैं। आप कमेंट देते हैं, उसका प्रतिक्रिया देने में ज़्यादा दिन लग सकता है क्योंकि यूट्यूब में काम करने में 2 घंटा समय लगता है। हर कमेंट को दिन भर पढ़ना भी संभव नहीं है, इसलिए आप फ़ोन का भी कभी कभी अगर जवाब नहीं जा पाए तो जो हम व्हाट्सएप नंबर दिए हैं 9801757533 यानी 980 1757 533 पर आप इससे संपर्क करके अपनी बीमारी के बारे में विशेष जानकारी ले सकते हैं। तो हम इसको एक बार रिपीट कर देना चाहते हैं कि यदि आपके बच्चे हों, अगर कहीं पर वो निकले हैं और उनको खांसी और बहुत ज़्यादा उनको छींक आने लग रहा है और बुखार है, इतने जल्दी वो खांस रहे हैं, खांसते खांसते उल्टी जैसा उनको मन हो गया है, तो आप नेट्रोम्यूर फर्स्ट दवा दीजिए। वो अगर ज़्यादा बुखार है तो वेरेट्रम एल्बम का प्रयोग कीजिए और उसके बाद में भी खांसी उनकी लगातार नहीं जा रही है तो आप उसमें नेट्रोम्यूर के साथ साथ आप उनको अन्य दवा कैम्फर का आप प्रयोग करा सकते हैं। कैम्फर को भी प्रयोग करने से सर्दी, खांसी, बुखार आसानी से चला जाता है। तो यदि आप चाहते हैं कि सर्दी, खांसी, बुखार आपका
बच्चे का जल्दी ठीक हो जाए, आपका जल्दी ठीक हो जाए और होम्योपैथिक पर विश्वास बढ़े, तो आपको नेट्रोम्यूर अवश्य रखनी चाहिए। यदि आपको विशेषकर छींक बहुत ज़्यादा आ रहा है, उस समय आपको नेट्रोम्यूर लेनी ही लेनी है। और उसमें भी नमक खाने का यदि ज़्यादा मन करे, बहुत सारे बच्चों का, बड़ों का स्वभाव होता है थोड़ा सा नमक ज़्यादा मात्रा में खाना, वहाँ ये नेट्रोम्यूर का क्षेत्र बनता है और सारे इसको सिम्टम को आप जान सकते हैं, देख सकते हैं। तो आप नेट्रोम्यूर, कोनियम मैक और इसमें जेलसेमियम, ब्लाटा ओरिएंटा, बहुत सारे दवा हैं। अगर इनके बारे में आप सही सही जानकारी रखते हैं तो इस ढंग के खांसी को आप बहुत जल्दी कंट्रोल कर लेंगे। उसमें जेलसेमियम 3x भी आता है, कस्टकम भी आता है, बहुत सारे दवा है और बहुत लोगों को डोसेरा। लेकिन मेरा मतलब है कि वहाँ गहराई में हम जाना नहीं चाहते हैं। आपके बच्चे तत्काल स्कूल जाते वक्त उनको यदि खांसी लग गया है, ठंड ज़्यादा लग गया है, आप घर में आपको बहुत ज़्यादा खांस रहे हैं, खांसते खांसते उल्टी हो रहा है, तो आप नेट्रोम्यूर दीजिए, यूपोटोरियम पफ दीजिए, वेट्रम एल्बम लीजिए। अब इन सब दवाओं का आप मिलाते रहेंगे कि खांसी, आप रिपोर्टरी पढ़ेंगे कि खांसी खांसते खांसते उल्टी किस मेडिसिन के अंतर्गत ये लक्षण आ रहा है, आपको कोई बेनिफिट जल्दी नहीं मिलेगा। लेकिन हम जो बता रहे हैं उसके अनुसार आप ट्रीटमेंट में जाइए, आपको फ़ायदा अवश्य मिलेगा। तो खांसते खांसते उल्टी में आपको रस्टक्स भी काम कर जाता है कभी कभी, लेकिन पता नहीं रजिस्ट करता है बॉडी में। एक दो बार यदि रस्टक्स से आपको ठीक हो गया तो जरूरी नहीं है कि अगले बार में भी रस्टक्स से आपको ठीक होगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आपको ठंड से बचाने में काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। आप वीडियो देखिए और प्रत्येक सिम्टम को आप रिकॉर्ड कीजिए। खांसते खांसते उल्टी में हमको जो अनुभव है जिससे ठीक होता है, उससे नेट्रोम्यूर कंट्रोल करने में कामयाब रहा और यूपोटोरियम पर भी बहुत बार कामयाब रहा है। वेट्रम एल्बम भी काम बहुत अच्छा कर देता है। तो आप खांसते खांसते उल्टी में कैम्फर का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। इन सब दवाओं के सहयोग से आप बहुत अच्छा खांसी को कंट्रोल कर सकते हैं और ठंड से हुए जो भी आपके बॉडी पर दुष्प्रभाव पड़ा है उसके बारे में भी आप अच्छी से जानकारी लीजिए और अपने बच्चे और पूरे परिवार को, फैमिली को स्वस्थ रखिए और होम्योपैथी के प्रति आपका इससे फेथ बढ़ेगा। और आपको किसी तरह का, हम थोड़ा सा एडवांस बोलते हैं, जो थोड़ा सा जिनको जानकार हैं, जो बिल्कुल होम्योपैथी के बारे में नहीं जानते हैं, नए व्यूअर्स हैं, उनको थोड़ा सा और वेट करना पड़ेगा। हम पूरा उनको मात्रा सहित हम बताने की कोशिश करेंगे। आने वाले समय में पूरा लैब मेथड से आपको ये सारा चीज़ आपको हम बताएंगे। इसमें मात्रा के अनुसार ये जो है कौन दवा कितनी मात्रा में मिलानी है, इसमें ये आपके को बहुत भली भांति हम इसके बारे में बताएंगे। कैसे आपको मिक्स करनी है, मिक्सचर कैसे करनी है। बहुत सारे डॉक्टर लोग अंदाज से ही आप दवा मिलाते हैं, लेकिन हम साइंटिफिक व्यू से होम्योपैथी को आगे बढ़ाना चाहते हैं। हम बताएंगे इसमें कि आपको 5 ml कौन कौन दवा लेनी चाहिए, 4 ml कौन, 1 ml कौन लेनी चाहिए। बहुत सारे दवा 10 बूंद मदर टिंचर इतने कड़वे होते हैं कि उसका 10 बूंद आपको नहीं लेकर 5 बूंद 3 बूंद में ही अच्छा असर करता है। तो ये आपको हम इसमें ये फेंटने का सब मेथड बताएंगे धीरे धीरे, लेकिन इसके सब के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। ये मेजरमेंट आपको इसमें सारे मात्रा होम्योपैथी का आपको सटीक हम जानकारी देने की कोशिश करेंगे कि कौन सा मदर टिंचर, कौन सा डाइल्यूशन, कितने मात्रा में आपको फेंटनी है। इसका यदि सही आपको जानकारी हो जाती है तो बहुत सारे बीमारी को आप बहुत अच्छे ढंग से ठीक कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आज का जानकारी आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि मेरा चैनल अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। और इसी के साथ मैं आपके YouTube चैनल से अब मैं विदा लेना चाहता हूं। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। ऐसे ही मेरे चैनल को देखते रहिए।